आपको जीरो डाउन पेमेंट पर ये ट्रैक्टर आपका हो सकता है। स्वागत है किसान भाइयों इंडियन ट्रैक्टर बड़नगर पर। तो आज हम आपके लिए लाए हैं महिंद्रा युवा टेक 575 DI। पहले तो आप ट्रैक्टर की कंडीशन देख लीजिए, फिर हम उसके बाद इसकी डिटेल के बारे में बात करते हैं। बात करते हैं इसके मॉडल की, तो मॉडल होने वाला है 2025। इस ट्रैक्टर में हम आपको 4 ही टायर नए डाल कर देंगे और चारों टायर में आपको 2 साल की वारंटी मिलने वाली है। बात करते हैं इसके रेट की, तो इसका रेट होने वाला है मात्र 5,85,000 रुपए और इसमें आपको जीरो डाउन पेमेंट पर ये ट्रैक्टर आपका हो सकता है। इंडियन ट्रैक्टर आपको हर ट्रैक्टर पर देता है 1 साल की वारंटी। और अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और हमारे इंस्टाग्राम के पेज इंडियन ट्रैक्टर बड़नगर को फॉलो करें।